आपनको शुणिबारे असुविधा होची लोकों कथा शुणी पारु नाहंती कि बुझी पारु नाहंती। नमस्कार, मु डॉक्टर शुभदर्शिनी साहानी, सीनियर ऑडियोलॉजिस्ट एंड स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट फ्रॉम ऑडिकेयर स्पीच एंड हियरिंग क्लिनिक। आपण मान आखपाखे कि परिवार रे किए अच्छी जहाँ को कि कान को ठीक से शुणा जाऊ ना, आसतु जानिबा मुख्यतः 3 ରୁ 4टा लक्षण जोटा कि आपण देखिपारे। बहुत लोकंर क्वेश्चंस रोचे कि कान भितर सेमती किसी पूज पानी प्रॉब्लम्स नहीं कि ब्लीडिंग्स होनी बा कान रे पेन होनी, लोकों कथा बुझीबारे असुविधा होची, गहली जगह समस्त कथा फॉलो करि पारु नाहंती, टीवी वॉल्यूम बढ़ाया पई पड़ुची किंबा कान रे सब समय रे गोटे सौ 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 आवाज होची। एज वी नो एवरी प्रॉब्लम्स हैज ए सॉल्यूशन। तो आपणकर ए सब प्रॉब्लम रो ओनली सॉल्यूशंस होची कि हियरिंग एड। सो हियरिंग एड पिंधिबा द्वारा आपणकर ए सब प्रॉब्लम्स वन शॉट रे ही एड्रेस हे पारिबो।